देखिए भाई, हम आज करने जा रहे हैं ट्यूबलाइट कनेक्शन यानी फ्लोरोसेंट लैंप का कनेक्शन। सबसे पहले हम फ्लोरोसेंट लैंप बनाते हैं। ये हुआ हमारा फ्लोरोसेंट लैंप। इसके बाद हम बना लेते हैं स्टार्टर। स्टार्टर बनाने के बाद इसमें एक चोक लगाया जाता है जो कि हमारा वोल्टेज मैग्नीफाई का काम करता है। चोक लगाने के बाद इसमें एक स्विच लगाया जाता है। अब हम जानते हैं कि इसका कनेक्शन कैसे करना है। ऊपर वाला जो टर्मिनल होता है इसको हम स्विच से स्टार्टर से कनेक्ट करते हैं। इसके बाद सप्लाई फेज का एक टर्मिनल स्विच में लाते हैं। इसमें चोक सप्लाई के सीरीज में लगाते हैं। और फेज के सीरीज में स्विच के बाद चोक लगाते हैं। चोक लगाने के बाद ट्यूबलाइट में न्यूट्रल डायरेक्ट कनेक्ट कर देते हैं। ये लग गया हमारा न्यूट्रल, ये हो गया फेज। जब हम यहां से स्विच इसको सप्लाई देते हैं, स्विच को ऑन करते हैं तो चोक हमारा वोल्टेज को हाई करता है। जब चोक वोल्टेज को हाई करता है तो इसमें अधिक वोल्टेज होने के कारण पहले तो ये स्टार्टर ब्लिंकिंग का काम करता है, वो ऑन करता है यहां से सप्लाई को। जब चोक ऑन करता है और इसमें थोड़ी सी आर्किंग होती है जो स्टार्टर में आर्किंग होने के बाद इसमें फ्लोरोसेंट लैंप में गैस भरी होती है। गैस के कारण इसमें जब चालन हो जाता है फुल ब्राइटनेस के साथ जलने लगती है। इसके बाद जब जलने लगती है तो स्टार्टर का काम खत्म हो जाता है। उसके बाद हम स्टार्टर हटा भी सकते हैं। यदि हम स्टार्टर हटा देते हैं तो भी हमारा फ्लोरोसेंट लैंप जलता रहेगा।